कभी कभी क्या होता है, जब फ्रिज खोलते हैं तो कुछ सब्जी नहीं रहते हैं, सब्जी नहीं रहती तो क्या दोपहर को पकाएंगे, ये सवाल तो सबके मन में होगा। तो ये सवाल का आंसर ये मेरी सब्जी है, तेल डालना, जीरा डालना, कड़ी पत्ते, हरी मिर्च और उसमें डालना लहसुन कूटा हुआ। फिर 3-4 कटी हुई प्याज डालते हैं लंबा लंबा, उसमें थोड़ा नमक, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर एंड गरम मसाला डालना, सबको अच्छे से भुनना। जितना आँख में आंसू आपको प्याज ने दिलाया था ना, अब प्याज की बारी है, उसमें 2-3 चम्मच डालना मलाई और थोड़ा डालना पानी, और सबको अच्छे से मिक्स करके पकाना। फिर लास्ट में कसूरी मेथी और कोतमीर डालना। रेसिपी कैसी लगी?